सूरत सहना कमीला दरवाजा खाते टेम्पो चालक वेलफेर एसोसिएशन द्वारा कौमी एकता साथी ईद मिलन कार्यक्रम योजायो हतो

आज हमारे कपड़ा बाजार के साथ जुड़ा हुआ एक बहुत प्रमुख घटक है हमारा टेम्पो एसोसिएशन जिसके प्रमुख है हमारे अयूब भाई और हमारे जो मुस्लिम भाई आज जो ईद मुबारक का एक कार्यक्रम रखे हैं हमारे रिंग रोड के ऊपर इस मुबारकबाद देने के लिए पूरी फोस्टा की टीम जैसे इस अयूब भाई ने आमंत्रित किया कि फोस्टा की टीम आएगी हमारी प्रमुख संस्था है तो हमें ये सुन के बड़ा अच्छा लगा और हम भाइयों को गले मिलने के लिए पूरी फोस्टा की टीम ईद मुबारक देने के लिए आज हम यहाँ पहुँचे हैं आज जब जब रिंग रोड के ऊपर कोई भी धार्मिक आयोजन हुआ है तब हमें ऐसा कभी नहीं लगा कि हमारे मुस्लिम भाई हमसे दूर हैं तो इस कपड़ा व्यापार में कभी भी हमें हिंदू मुस्लिम का फ़र्क लगा नहीं और आज जैसे ही पूरी टीम को पता लगा कि अयूब भाई ने इनवाइट किया है तो सब लोग आज यहाँ पे मुबारक देने मुस्लिम भाइयों को देने यहाँ पहुँचे हैं बहुत प्यार मिलता है बहुत अच्छा लगता है ऐसे लगता है कि विविधताओं में भारत आज भी एक है पूरे भारत और हिंदुस्तान की प्रोग्रेस और एकता ये सिर्फ इस सभी धर्म प्रेमियों की वजह से है हम सर्वधर्म का आदर करते हैं धर्म समभाव के हिसाब से आगे बढ़ना चाहते हैं और आज भारत पूरे विश्व की आज इसीलिए नज़र में है कि पूरे विश्व में भारत ही एक जिसमें अलग अलग धर्मों के लोग रहते हुए एक विचारधारा के साथ आगे बढ़ते हैं यही भारत की एकता का प्रतीक है हम सब मिल के भाई बंधु हमें सबको भाईचारे से रहना चाहिए कोई भी धर्म और कोई भी जैसे ऐसे त्यौहार आते हैं वो हमें भाईचारे से जैसे आज ये त्यौहार आया तो हम सब गले मिले तो कोई भी त्योहार आता है हमें भाईचारे से रखने का संदेश देता है हमें एक साथ एकजुट होकर राष्ट्र की प्रगति भारत की उन्नति कैसे हम राष्ट्र धर्म निभा ने यहाँ पर सिर खुरमे का प्रोग्राम रखा है आज हिंदुस्तान में पहली बार ऐसा हो रहा है कि एक ही दिन पूरे हिंदुस्तान के अंदर ईद हो रही है नहीं तो हमेशा होता था चांद दिखेगा नहीं दिखेगा कोई कल करता था कोई आज करता था लेकिन आज पूरे हिंदुस्तान के अंदर आज ईद हुई है वो अवसर पे हमारे धर्मेश भाई कामिल ये एक हमारे हिंदू मुसलमान की एक मिसाल है कि हमेशा कोई भी हमारा प्रोग्राम होता है अयुब भाई का वो तो अयुब भाई के प्रोग्राम में शामिल होते हैं ये उनकी बहुत बड़ी बात है और आज देखे जा रहा है कि हिंदू मुस्लिम की जो चर्चा चल रही थी लेकिन एक मिसाल देखने जा रही है यहाँ पर क्या हिंदू मुसलमान के लोग यहाँ पर सिर घरमा पीने के लिए सब साथ में आए हैं तो मैं हमारे अयुब भाई को मुबारकबाद दूंगा कि इसी तरह से हमारे विस्तार के अंदर प्रोग्राम करते हैं प्रोग्राम तो हमेशा करते हो अभी पंद्रह दिन पहले ही तारीख का भी प्रोग्राम उन्होंने किया था और अभी इसके पहले भी बहुत सब प्रोग्राम उन्होंने किए तो मैं अयुब भाई को मुबारकबाद दूंगा कि हमेशा इस तरह से प्रोग्राम करते आए और डबल मुबारकबाद दूंगा हमारे धर्मेंद्र गामित को

એક શિરપુરમાનો કાર્યક્રમ રાખ્યો છે આજ આપણા દેશની ઓરખાણ છે આજ આપણા દેશની એકતા અને અખંડતા છે આ કાર્યક્રમની અંદર માનનીય લાલખન પઠાણજી અને બીજા અન્ય આગેવાનો હિન્દુ મુસ્લિમ તમામ પબના આગેવાનો ઉપસ્થિત રહ્યા છે અને આપણા દેશની એકતાને અખંડતા ટકાવી રાખવો હોય તો હંમેશા આ જ રીતના કાર્યક્રમો થવા જોઈએ જેમ આપણા દેશની અંદર તમામ ધર્મના લોકો પોતાનો જે પણ તહેવાર હોય એ બહુ ખુશીથી આનંદથી ઉજવી શકતા હોય છે આ જ રીતની પરંપરા ટકાવી રાખવાનો પ્રયત્ન ટેમ્પો ચાલક વેલફેર એસોસિએશને કર્યો છે એ ખૂબ સરાહનીય છે અને આ જ રીતના આપણે બધા ભાઈચારો ટકાવી રાખવાના પ્રયત્ન તમામે કરવા જોઈએ જય હિન્દ જય જય ગુજરાત